माय फर्स्ट ओरिजिनल साउंड ब्लॉग। हमने बहुत महीने बाद अपने ओरिजिनल आवाज़ से ये ब्लॉग शूटिंग कर रहा है। तो गाइस देखो, ये हमारी दुकान। तो गाइस दुकान में मैं भी अकेला हूँ क्योंकि मेरे पापा और मम्मी बाहर गए हैं। तो गाइस काफ़ी महीने बाद हम ब्लॉग शूटिंग कर रहे हैं मैंने ओरिजिनल आवाज़ में, और क्या बताओ कितनी खुशी हो रही है मुझे। तो गाइस सब अच्छे होंगे। ये मेरी दुकान। ये हमारे गरीब नवाज ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैह जन्नत का दरवाज़ा कुरान शरीफ। तो गाइस हम मुसलमान हैं। गाइस इस ब्लॉग में कमेंट, शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। गाइस हम बहुत मुश्किल से वीडियो बनाते हैं, इस वजह से बहुत एडिटिंग करनी पड़ती है, बहुत मेहनत लगती है, हार्डवेयर का काम समझ लो। ये ब्लॉगिंग एक ऐसा शब्द है हार्डवेयर का। तो गाइस इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाय बाय। ये वीडियो हमारा यहीं ख़त्म होता है।